बंदर के गुरु ने उसे श्राप दिया था जिससे आज बंदर मरने वाला है। चालाक बंदर मरने से पहले सारे संतरे खा लेता है, लेकिन बंदर अब भी भूखा रहता है तो वह नाशपाती खाना चाहता है, जिससे भूखा बंदर एक गड्ढा खोदता है और उसमें एक चील का बीज लगा देता है। बंदर अब पानी ढूंढने जाता है, लेकिन बंदर को एक बूंद पानी नहीं मिलता है। बंदर की नजर पेलिकन पर पड़ती है। बंदर पेलिकन को पकड़ लेता है और उसके खून से गड्ढे को भर देता है, लेकिन गड्ढा अभी भी खाली रहता है। तो बंदर गड्ढे में एक तरबूज को निचोड़ देता है। अब अगले दिन जब बंदर देखता है तो पेड़ नाशपाती की जगह ढेरों पेलिकन से लदा था। अब बंदर उदास हो जाता है और श्राप से मर जाता है।